हेलो गाइस, वेलकम बैक टू CityShoutz। मैं हूं जितेंद्र और कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी अच्छे हैं और आपने हमारे प्रीवियस व्लॉग्स भी देख लिए और आपको अच्छे लगे हों। तो गाइस, आज का जो व्लॉग है ये है कुछ टिप्स हैं जो कि आप एक नॉर्मल एक्शन कैमरा से 360 एक्शन कैमरा जैसी फुटेज रिकॉर्ड कर सकते हैं। कम्प्लीटली 360 जैसी नहीं आएगी, बट जब आप बाइक राइडिंग वगैरह करते हैं तो बाइक राइडिंग का बहुत अच्छा एक पोज है, उसमें आप हेड के ऊपर से पूरी बाइक शो करते हैं। और जनरली वो जो शूट आता है वो 360 कैमरा से ही आता है, पर मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ कि कैसे मैं एक सेल्फी स्टिक की हेल्प से और एक नॉर्मल एक्शन कैमरा की हेल्प से इस पोज को कैसे शूट करने वाला हूँ। और अगर आपको अच्छा लगे तो गाइस आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं। एंड गाइस, जो शूटिंग से पहले मैं सजेस्ट करूँगा, अगर आप एक्शन कैमरा की जो सेटिंग्स आप रखना चाहते हैं वो 1080 पिक्सल्स और 60 FPS पर उसको रखें, जिससे कि आप जहाँ मर्जी चाहें उसे स्लो मोशन भी इफेक्ट दे सकते हैं जब आप उसको फाइनली आउटपुट को एडिट करेंगे। तो वीडियो में जो मैं एक्शन कैमरा यूज़ करने वाला हूँ वो होगा नॉइस प्ले व्लॉग एडिशन कैमरा। ₹10 का डल जाए। ₹1 से यार फुल करना। सो गाइस, आपने देखा कैसे मैंने नॉइस प्ले व्लॉग एक्शन कैमरा और एक सेल्फी स्टिक की हेल्प से बाइक राइडिंग के टाइम पर ऊपर जो हेड के ऊपर से फुटेजेस होती हैं वो कैसे रिकॉर्ड की हैं और कैसी लग रही हैं वो आपको आप कमेंट करके बताइए। अगर आपको ज़्यादा अच्छी लगी हैं तो आप प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए चैनल को। आने वाले हैं बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट्स। तो चलिए गाइस, मिलते हैं एक नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू, कीप वॉचिंग।